I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे पल्मोनॉल सिरप की कि इसके क्या नुकसानात हैं, क्या फ़वाइद हैं और ये कैसे इस्तेमाल होता है, तरीक़ा इस्तेमाल क्या है इसका। उससे पहले आपने अगर यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स दें, जैसे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचाई जा सके। अभी हम आते हैं अपनी मेडिसिन पे। ये पल्मोनॉल सिरप CCL कंपनी बनाती है, CCL मल्टीनेशनल कंपनी है। ये 120 ml में आता है। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस है 125 रुपये। एंटी एलर्जिक इसमें शामिल है। इसके इस्तेमाल से अगर आपको एलर्जी वाली खांसी है तो उसमें भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या खुश्क खांसी है उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। गले में ख़राश है या गले में ख़राश की वजह से खांसी होती है, उसमें भी आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये बलगमी खांसी में भी इस्तेमाल होता है। Could be my number one. और ये सिरप सांस की तकलीफ़ में भी इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इसके नुकसानात की बात करें तो इसके नुकसानात कोई ज़्यादा नहीं हैं। किसी पेशेंट को, किसी मरीज़ को ये सिरप इस्तेमाल करने के बाद सर में दर्द होता है, या नींद का आना, या उल्टी की कैफियत होना। अभी हम बात करते हैं इसके इस्तेमाल से। 2 साल के बड़े बच्चों के लिए आधा चम्मच दिन में 3 दफ़ा। 2 साल से जो बड़े हैं, 2 साल से जो छोटे हैं, उनको हम ये सिरप नहीं दे सकते। बड़ों की बात करें तो बड़ों के लिए 2 चम्मच दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको कुछ सीखने को मिला हो या कोई फ़ायदा हुआ हो तो आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचाई जा सके। शुक्रिया।